doing shopping. Now we're back. Jeans. I like this. We're getting this. So guys, आए हैं हिम्मत की back to school shopping करने के लिए. यहाँ पे बंदा college लिए तैयार हो लव ला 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 ला. हेलो दोस्तों, कैसे हाल चाल है आपके. उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे. स्वागत है हमारे ब्लॉग में. आज हम लोग शॉपिंग करने के लिए आए हैं हिम्मत की बैक टू स्कूल. कुछ शॉपिंग मैंने ऑनलाइन कर ली थी, पर हिम्मत के लिए मुझे एक दो पेयर शूज़ के चाहिए एंड वो मुझे मिले नहीं. अब हम आए हैं ये शनुक मॉल में. आई होप कि मुझे चीज़ें मिल जाएंगी. पर हिम्मत ने जो पिछले कुछ समय में ख़रीदा है वो जल्दी से उसकी क्विक हॉल देख के आई है. उसने ट्राई ऑन हॉल की थी. उसके बाद आगे की बातचीत करते हैं. So guys, guess what? It's the year of going back to school. You see, I'm already dressed up. We're in my haul. These back to school clothes from H&M, and today we're gonna do my haul. So, and I'm gonna try them for you. Let's open this. Ooh, look at this one. So I'm reviewing the clothes I'm wearing. So we got this dinosaur thingy that looks so cool. It looks like the Doodle Jump dinosaur, but there's no dinosaurs in, but the looks of it look like it. And I have a purple race. I got my brand new shoes. So this one's from a different brand. It's kind of old, but it's brand new. It's clean. I never wore them, only two times in the house. So first, they're winter boots and they're waterproof. Look at them. Look how clean they are. These are my jeans. Don't mind these tags. And I got another sweatshirt. Look at them. So guys, I got another sweatshirt. I got this ghost perma for Halloween and this black shirt to scare people. And I'm gonna put makeup in it. I got another black denim. Guys, I got this Batman shirt and this black another t-shirt, guys. And it's I got one more puffer jacket, but I have long sleeves. Not the cut ones. I got the hoodie, and this is the long sleeve, not the cut one. Sleeveless. I got two sleeveless ones, and now I got a brand new one. Did you like that cool thingy? Thanks. Just don't pull that. Guys, I got four more plain t-shirts for laying. So one of them is green, white, gray, and dark green. I got one more sweatshirt with my favorite color, blue. But wait. It's actually a whole suit. It came with the same shirt. This came with this. This could be my perfect airport look. Oh, wait, where am I going? Number 10. I'm done with my haul, so I hope you enjoy Mama's vlog. So, bye-bye. Guys, I don't know why I'm enjoying this race, but you must buy this for your kids and buy this watch. It's from Amazon. It's so cool. It could even light. See? Oh, it's light. So, bye-bye. बाय बाय. सो ये है हॉलिस्टर का स्टोर, जो कि पहले टोरंटो में हुआ करता था, पर ऑलमोस्ट सारे मॉल में से बंद हो गया ये. सो यही यहाँ पे स्टिल बेचारा एग्जिस्ट कर रहा है. तो हस्बैंड मुझे लग रहा है अपने लिए डेनिम्स ले रहे हैं, क्योंकि उनको इनकी जो शेप है अच्छी लगती है. मैं भी लूँगी मेरे लिए, बट मैं H&M की जीन्स मुझे ज़्यादा अच्छी लगती है ज़ारा. और यहाँ से मुझे एक ये मिली है कुर्ती, जो कि मुझे वार्म रखेगी. आई थिंक मैं ये लूँगी. So yes, that's it for now. घर जाके बताऊंगी कि मैंने क्या क्या खरीदा है. वैसे जड़ी वो चीज़ है वो डिबी होनी चाहिए थी, बट ये भी थोड़ा गर्म हो रही है. ओके, सो व्हाट यू थिंक अबाउट दिस. मैंने लगा कि नाइस एंड या ओके. इन दोनों को भूख लग गई है दोस्तों, ये खा रहे हैं. मेरे हेल्दी पट्टी खा रहे हैं बर्गर. दैट इज नॉट हेल्दी. हिम्मत खा रहा है पॉपकॉर्न एंड फ्राइज. एंड मैंने लिए है मेरे लिए पीच ग्रीन टी.
लेमनेड। स्टारबक्स ने अपने ना ऑर्डर इन्ने कॉम्प्लिकेटेड कर दिए हैं कि पति वर्ग का बंदा सोच ही नहीं सकता ऑर्डर करने बारे। बेचारे पति नूं ते किन्ना सोचना पैंदा कि करां ते करांगी। एक्चुअली हर एक बंदे के लिए ऐसा हो। अगर उन्हें मेरे लिए इसलिए आसान है क्योंकि मैंने कॉफ़ी च काम किया ना, मैं पता कि केड़ी कॉफ़ी क्या है। पति तो सोचता रहता लाते ला क्या पचीनो ला चाय ला तो कहना दफा मरन दो टीम ऑर्डर लेना। राइट मीमी। हेलो दोस्तों, तो हज़ारों सालों के बाद आप मुझे देख पाएंगे शॉपिंग मॉल में, फूड कोर्ट में और चाय पीते हुए। और मेरा ना मन कर रहा है कि कितने सारे स्टोर से जाऊँ मैं, और मैनू लगता नहीं पति एंड हिम्मत के पास इतने पेशेंस होंगे। सो तो ही दोनों इतने बैठे हो क्या आओगे ना लेके जाएंगे इन दोनों को। हिम्मत को मैंने ना स्टारबक्स से केक पॉप लेके दिया है और लोग लोग के खान डे कि पति डैडी ना पता चले। दोनों जाने मेरा स्टारबक्स चोरी करके बह गए अपना माल खाने। बहुत ही मीन पति एंड बहुत ही मीन बच्चा। बहुत मीमी ना डैडी दही इदा ना कर। ओके सो जब इन दोनों का खाना पीना बंद हो जाएगा तो हम सारे जाएंगे दो तीन और स्टोर्स पे। उसके बाद हम जाएंगे घर। हमें बहुत ज़्यादा सामान नहीं मिला है। पति ने मिला थोड़ा सामान, पति का जगह हॉल करूँगे करोगे। उसके बाद पति के फेवरेट स्टोर पे भी जाना है हमें, कॉस्टको। गाइस वी हैव बीन पेट्रोल फॉर द फर्स्ट टाइम। ओके सो काफ़ी सारी चीज़ें मिली हैं मुझे प्यारी प्यारी गैप से एंड हॉलिस्टर एंड दूजा की है आई डोंट नो। मम्मी डैडी नो बाय कर दे। तुम 7 मिनट च आ जाओ। 7 नहीं मैं 27 च आना। 7 बाय प्यारी, ये तुम मिस करेंगे। बाय, लेट्स वे वॉच मूवी। सुबह और हिम्मत जा रहे हैं H&M, उसके बाद ज़ारा, देन अड्डन। अनलेस मुझे कुछ पसंद आ गया तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा क्योंकि फिर मैं ट्राई करना फिर साइजिंग ब्ला ब्ला ब्ला। सो लेट्स सी अबाउट दिस स्वेटर एंड दो शूज। माई फेवरेट सेक्शन इज सेल सेक्शन। सो मुझे ये वाली अच्छी लगी है दोस्तों, आई शो यू, लेट्स ट्राई। Starbuck Creeks, what was the store, the mall name? Chinook Mall. Chinook Mall, Zara, and the entrance, cause no sales, this is just trash. So मैंने हिम्मत को बता दिया कि मेरा favorite section होता है sales section, और Zara में हमें मिला नहीं कुछ अच्छा, तो वो बेचारा कह रहा है कि Zara मत आना, Zara से कुछ नहीं मिल रहा, कोई sales section नहीं है। This is और, just trash. Trash Zara. This is my ugly putty looking at everyone, sneaking and peeking what people got. कह रहे कि मैं कुछ रह तो नहीं गया है तो कॉस को तो ले ली। तो हमने लिया है पास्ता क्योंकि हिम्मत को पसंद है। हिम्मत के लंच बॉक्स के लिए कुछ स्नैक्स, शायद सवेरे पानी पीने के लिए, और लाइम क्योंकि लाइम मुझे बहुत पसंद है, खीरे, अंडे एंड पालक एंड प्रोटीन फॉर पति इज जिम प्रॉब्लम्स, बेरीज, केले, मोर अंडे एंड चिप्स, दैट्स इट। बस इन्नी नन्नी जी शॉपिंग कीती है। Tell me a word that I can't say until what time? I don't wanna do this silly games. Okay. I can't say one word to 9 o'clock. What word is it? Mama. Okay, I can't say that. Okay. So, amma. Okay, one more time. Give me one more chance. Okay. Mama. So. Oh no, mommy. So. Papa. So daddy. I'm not daddy. बहुत जो हिम्मत नूं पंजाबी बोलने लिए कहें हिम्मत तुहानूं कहना डड्डी डड्डी तुहानूं याद इहनूं पंजाबी दी बजाय एक्सेंट ही बदल लैंदा बोलदा इंग्लिश बोलदा डड्डी डड्डी कम। सो व्हाट डू वी हैव फॉर डिनर? चिकन बिरयानी। हां चिकन बिरयानी एंड क्यूकम्बर। ओके हेवन, आई लव यू, आई लव यू टू। यू आर द बेस्ट। What does Gugu mean? Gugu means someone very ugly. No, tell me the truth. Gugu means somebody cute. Okay, I'm calling you Gugu instead of... So
So, Gugu? Yes. What are we having for dinner again? No, Gugu. No. Yes. ओके दोस्तों, हिम्मत एक गेम खेल रहा है जिसमें वो कह रहा है कि वो मैं कोई भी बर्ड चूज करूँ जो वो बोलेगा नहीं, और वो 3 बार लूज कर चुका है. लास्ट चांस दे रही हूँ. हिम्मत, यू कांट से मम्मा अंटिल 9 o'clock. ओके, एंड यू आर ऑन रिकॉर्ड्स नाउ, यू कांट लाई. ओके दोस्तों, तो गैप में मुझे बहुत अच्छी डील्स मिली है और पति को मिली नहीं है. पति को तड़फन लग गई है, कहने कि मैं किधर आ गया हूँ. वो कहीं से और गैप स्टोर में जा रहे हैं. कुछ ना कुछ तो करेंगे ये. सो यहाँ जा रहे हैं किसी स्टोर में मत्था मारने. बहुत तुम रही ना, मैं स्टाइलिस्ट हूँ, तुम मेरी मदद लिया करो, तुम मैं चीजें लग के दूंगी. ओके ओके ओके, कल्ले ना जाया करो क्योंकि कल्ले तो उन्होंने कुछ नहीं मिल रहा. ओके, सो जो चीज़ें हम शॉपिंग करके आए हैं वो है ये सारा कुछ. मैं आपको ना थोड़ी देर में दिखाती हूँ क्योंकि हमें बहुत भूख लगी है. दिखाऊंगी मैं आपको, पति की चीज़ें भी दिखाऊंगी. एंड ये है हमारी ग्रॉसरी, एंड मैंने कल बिरयानी बनाई थी ना तो वही खाएंगे. उसके साथ खाने के लिए मैं बॉयल करने वाली हूँ कुछ अंडे. पीने ले आंदे हैं अपने लिए समोसे क्योंकि पति ज़्यादा हेल्दी नहीं बर्दाश्त कर सकते हैं. क्योंकि मैं जी नहीं सकता, तो समोसा तो होना ही चाहिए. गाइस, मेरे प्यारे पति पानी पा रहे हैं फिल्टर का. वो कहने कि मैं कभी दूजा टूटी का पानी नहीं पीऊँगा, मैं फिल्टर ही पीऊँगा. पति ने पानी पार देता है. गाइस, हस्बैंड ने कहा कि मुझे ना वो खाना है रायता, तो थोड़ा सा रायता बनाऊँगी मैं. थोड़ा सा दही है मेरे पास, उसी में मैं ऐड कर दूँगी खीरे. थैंक यू. कहते में डालने के लिए मेरे पास वो पकौड़ियाँ नहीं है, दही वाली पकौड़ियाँ. आप उसको पकौड़ियाँ बोलते हैं या बूंदी बोलते हैं? तो पकौड़ियाँ बोलती हूँ. खट्टा काय सिमत की सिर्फ एक ही छुट्टी रह गई है. सो रायता बन चुका है. बाल मेरे बहुत ही ज़्यादा चिपकी हो गया, आज मुझे धोने पड़ेंगे सोने से पहले. सो रायता बन चुका है, जल्दी से पापड़ बना लेते हैं एंड बिरयानी को गर्म कर लेते हैं. बिरयानी को माइक्रोवेव में कर. आपको दिखा पाऊँ. कल वाले ब्लॉग में देखा आपने, काले कपड़े पाके आ गए. उससे पहले खाखी पाके आ गए ही एक दिन. मैंने रंगीन थोड़ी ना आती है, वो तो सफेद ही आती है. ये तोतिया भी आ गई है नीचे. तोतिया आ गई है आपके आपके भाई. गाजरी बिस्कुटी आपके बाप. आपके बाप और भाई तोतिया पहनते हैं. चूहा रंगी बाप. बाप आपका बाप क्या करता है? हिंदी भी ना थोड़ी. मेरा बाप ये काम करता है. तेरा बाप क्या करता है? तेरा बाप हमेशा से ही वहाँ है. तो क्या हिंदी में ऐसे ही बोलते हैं? तेरा बाप मेरा बाप. तेरे डैडी, तेरे फादर, तेरे पिताजी बोलो. तेरा बाप मेरा बाप. चलो बहु बैठो, उठे प्लेट ले जाओ अपनी. चिट्टी पा गया है चटनी वाले समोसे. बंद करके आया करो. हिम्मत बंद करके आना. आई डोंट नो जेड़ा भी बंदा लास्ट आए चीज़ा बंद करके आए. डैडी आया लास्ट, मिमी आया. ब्लेमिंग ब्लेम गेम खेल रहे हैं तुम दोनों. Trying to find some peace of mind. Tonight I feel so low again, alone again. To me you are the brightest star in the sky. Oh, why do you cry? Why do you cry? ¶¶
ओके, बिरयानी खाने के बाद समय हो गया है खरबूजे खाने का, और ये खरबूजे हम लेके आए हैं ग्रीक स्टोर से, और बहुत ही ज़्यादा खुशबूदार एंड इंडिया जैसे फ्लेवर है इसका। ओके गाइस, मुझे नहीं पता खरबूजे को क्या बोलते हैं, खरबूजा खरबूजा ही बोलते हैं, खरबूजा खरबूजा है ये खरबूजा। ओके दोस्तों, तो फिर हम टाइम आ गया खरबूजा खाने का, तेरे व्यारी है तुझे मारी लिया खरबूजा। खरबूजे को देखते खरबूजा रंग बदलता, वॉक करने आया तू? खाके मैं थोड़ा विश्राम करूंगा। थोड़ा क्यों करना, पूरा करो। तो थोड़ा करके बाद जाओ। थोड़ा करके बाद जाओ, उठ के की करोगे? मिडनाइट में सो जाओ। हां सुबह तक थोड़ा नहीं बोसा होता हो। फिर पूजा खाने के बाद तो मेरी मदद करनी है। नहीं, मैं पलंग में जाके विश्राम करूंगा। मैं की करा, मैंने तुम परीक्षा कर लो किचन में। ओके, सो समय आता है थोड़ी सी सफाई करने का, और आपको एक्चुअली हॉल दिखाने बहुत तो अपनी चीजें दिखाओगे तो की लेके आए हैं, पर मेनू दिखानिया पैनिया, मैं नहीं दिखाना, एटीट्यूड ही इतना तो डखरा है। बाद बस चीजें की मैं की ले आऊं यार, हॉल खरीदी होंगी इसका वे ਮੇਰੇ ਤਾਂ ਦਿਲ ਨੂੰ ਹੌਲ ਪੈਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ, ਮੈਂ ਕੀ ਹੌਲ ਕਰੂੰ। ਉਹ ਐਕਚੁਅਲੀ ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਪਤਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਉਣਾ ਚਾਹਤੇ, ਉਨਕੋ ਲੱਗਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਬ ਮੈਂ ਦਿਖਾਉਂਗਾ ਕਿ ਕੱਪੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਹੋ ਜਾਏਂਗੇ। ਤੋ ਹਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤੇ ਹੈਂ ਹਿੰਮਤ। ਤੋ ਯੇ ਹੈ ਮਾਊਂਟੇਨ ਵੇਅਰ ਹਾਊਸ, ਗਰਮ ਕੱਪੜੇ ਮਿਲਦੇ ਹੈ ਯਹਾਂ ਸੇ। ਹਿੰਮਤ ਕੇ ਲੀਏ ਮੈਨੇ ਗਰਮ ਜੁਰਾਬੇ ਲੀ ਹੈ, ਐਂਡ ਆਲਸੋ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰਾ ਕੋਜ਼ੀ ਸਾ ਟੈਡੀ ਬੇਅਰ ਕਾਇੰਡ ਕਾ ਸਵੈਟਸ਼ਰਟ, ਜਿਸ ਕੀ ਪਿਆਰੀ ਹੂਡੀ ਹੈ, ਜੋ ਕਿ ਹਿੰਮਤ ਪਹਿਨ ਸਕਤਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸਰਦੀ ਮੇ, एंड यस घर के अंदर या कुछ भी, बहुत ही प्यारी है, क्यूट सी। पॉलिएस्टर से मैंने ली है दो कोटियाँ, आपको एक मैंने ऑलरेडी दिखा दी। जब हम चेकआउट पे गए तो मुझे पता चला कि ये ऑफ था, इस पर 26 डॉलर्स की थी, पर उसके बाद भी इस पर ऑफ था तो 12 समथिंग में मुझे मिली, तो ये भी ले ली मैंने, और एक और रंग ले लिया मैंने क्योंकि एक के प्राइस में मुझे दो मिल गई। तो ये बहुत ही प्यारी सॉफ्ट मटेरियल है, अच्छी नाइस गरम कोजी। सो एक कोटी मैंने ली है गैप से, बहुत ही प्यारी नूड कलर की कोटी है ये बटनों वाली, और इसका ये जो नेक लाइन है बहुत अच्छी है, और ये यहाँ पे थोड़ा सा पफी है, इससे ऐसे लगेगा कि मेरे डौड़े बने हुए हैं। तो ये लिया है मैंने एक गैप से, लिया है मैंने वाइट कलर का लिनन का पजामा का इनकी पैंट, ये थोड़ी नीचे से ऐसे है, बहुत ही मज़ेदार एंड क्यूट है समर्स के लिए, स्पेशली जैसे हम समर वेकेशन पे जाते हैं तो पूरे वाइट कपड़े कितने अच्छे लगते हैं। ये बहुत अच्छी पैंट है, और गैप से ली है मैंने स्किनी ब्लैक जीन, कि स्किनी ब्लैक जीन आपके पास ज़रूर होनी चाहिए। मेरे पास जो है उस पर वो जिप लगी है, वो मुझे बिल्कुल अच्छी लगती है, बिल्कुल सिंपल क्लासिक सी। सो एक मैंने डेनिम ली है और डार्क, बहुत ही मज़ेदार है ये, एंड ये टाइट है क्योंकि स्पेशली जब सर्दियों में आप शूज़ पहनते ना तो टाइट होनी चाहिए, एंड ये हाई राइज है। एक और बहुत ही प्यारी बटनों वाली कोटी ली है मैंने, अच्छी है ये, और इसकी आर्म्स कुछ इस तरह की है, बहुत ही प्यारी बलून स्लीव्स, नॉट बलून, क्या बोलते हैं, अम्ब्रेला किस्म की, यहाँ से थोड़ी टाइट है फिर खुल जाती है, बहुत अच्छी है, बुड्ढो जैसी कोटी है, पर यार मुझे ये कलर अच्छे लगते हैं। और ली है हिम्मत ने एक बहुत ही प्यारी सी हुडी, दिस वन गैप से, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा काम आती है, क्योंकि इसको पहन के आप बड़ा मोटा कोट पहन सकते हैं, तो ये भी आपको गर्म रखेगा, एंड यस एनर्जी नहीं है वैसे मेरे पास ना हॉल करने की, पर अगर मैंने ना की पर रह जाएगी दोस्तों। हिम्मत के लिए एक बहुत ही प्यारी ब्लू कलर की हुडी ली है मैंने, जिसपे एस लिखा हुआ है सुपरमैन जैसा, एंड ये बहुत प्यारा ब्लू कलर है, और हिम्मत को ब्लू पसंद भी बहुत है, तो हिम्मत के लिए कुछ शॉर्ट्स ली हैं मैंने, क्योंकि शॉर्ट्स में स्पेशल था क्योंकि सीज़न ख़त्म हो चुका है, तो ये मैंने थोड़े अच्छे बड़े साइज़ में ले ली, वो अगली बार पहन सकता है। ये अच्छी फॉर्मल किस्म की शॉर्ट है, ये बहुत ही प्यारी कॉटन की, इसमें मेहंदी जैसा डिज़ाइन बना हुआ है दोस्तों, पर या अच्छी प्यारी है ये, वैसे भी घर में वो शॉर्ट्स ही पहन के रखता है तो उसको। और मैंने मेरे लिए लिया है एक बहुत ही प्यारा ब्लैक क्लासिक टॉप, जिसको आप स्कर्ट्स के साथ पहन सकते हैं या कभी भी आपको ज़रूरत हो, क्योंकि इसकी जो नेक लाइन है बहुत ही अच्छी है। सो देन मैंने ली है एक और शॉर्ट्स हिम्मत के लिए, बहुत ही प्यारा पैरेट कलर, अच्छी ये स्पोर्ट्स वाली है, उससे अच्छी लगती है ये शॉर्ट्स पहनना। हिम्मत के लिए एक पीले रंग की मैंने टी शर्ट ली है, जो कि मुझे लगता नहीं उसे इस बार आएगी, अगले समर में आएगी, थोड़ी खुली भी ले ली मैं। और पति ने अपने लिए एक बहुत प्यारी किस्म की ब्लू
टी शर्ट ली है, पति ने वैसे ज़्यादा सामान नहीं लिया था, तो ये पति की टी शर्ट होगी। और पति ने एक गैप की ये ब्लू शर्ट भी ली है, ज़बरदस्ती लेके दी है उनको मैंने, वो लेना नहीं चाहता। और यार ये बहुत मोटा फैब्रिक है और गर्म भी रहेगा मुझे लगता है ये। और मैंने एक बहुत प्यारी क्यूट सी वाइट ड्रेस ली है गैप से, जो कि काफ़ी अच्छी लंबी है, एंड इसका जो गला है वो भी बंद किस्म का है, बटन है उस पर लगे हुए, बहुत प्यारी है। मेरे पास कोई भी बहुत प्यारी लंबी वाइट ड्रेस नहीं थी, तो ये मेरे पास होगी अब, आई लाइक इट। समर में पहन सकते हैं ये, और हम हमारा एक वेकेशन प्लान कर रहे हैं जल्दी ही, मुझे लगता है उसमें मैं ये यूज़ कर पाऊँगी, क्योंकि वहाँ पे गर्मी होने वाली है। तो अगली पति की शॉपिंग है, मैं दिखा देती हूँ। पति ने ली है 3 डेनिम पैंट्स जीन्स, एक तो ये बहुत ही प्यारा ब्लू कलर है, हाँ पति ने ये ली है मुझे लगता है हॉलिस्टर से, तो एक ये ब्लैक स्किनी जीन है, उनको मैंने ज़बरदस्ती लेके दी है क्योंकि ब्लैक बहुत अच्छी लगती है और ब्लैक बहुत सारी चीज़ों के साथ जाती है, और ब्लैक बहुत प्यारा कलर है विंटर्स के लिए। और एक ये भी बहुत प्यारे कलर की डेनिम ली है हस्बैंड ने। ओके, पति ने 2-4 चीज़ें और ली हैं उसको। एक पति ने लिया है अपने लिए ये स्वेट सूट, इसमें स्वेट शर्ट है एंड पीजे है, ये बहुत ही प्यारा ग्रे किस्म का कलर, ये है उसका पजामा, बहुत अच्छा वार्म है, इसके अंदर फ्लीस लगी, तो सर्दियों में पहनने के लिए बेस्ट है, और हम दोनों को स्वेट सूट पहनना बहुत अच्छा लगता है, बहुत कम्फी है एंड थोड़ा मज़ेदार भी लगता है। मैंने अपने लिए लिया है काले रंग का बहुत ही मोटे किस्म का स्कार्फ, क्योंकि मेरे पास काले रंग का नहीं है, और मुझे लगता है कि इससे आप हम दोनों यूज़ कर सकते हैं, मैं अभी और अगली पति भी, और एक खूबसूरत पति भी यूज़ कर सकते हैं, पर ज़्यादातर मैं ही करूँगी। और मैंने मेरे लिए एक प्यारी सी टी शर्ट ली है, और ये है H&M से, जो कि एक्चुअली बॉडी सूट है और हाई नेक है, टर्टल नेक। पति ने लिया है अपने लिए एक कच्छा ग्रीन कलर का, मेरे पति को कच्छे रहना अच्छा लगता है, शॉर्ट्स घर के अंदर, एंड अच्छा है ये, प्यारा है ग्रीन कलर। एंड लास्ट आइटम भी पति की होने वाली है, उनको मैंने काले रंग की ज़बरदस्ती कोटी लेके दी है, पति चीज़ें लेते नहीं है वैसे, पर यार मैंने कहा कि ये काली डेनिम के साथ बहुत अच्छी लगेगी, इसका जो नेक है वो काइंड ऑफ मॉक नेक है, तो प्लेन काली कोटी, आई थिंक दैट्स इट। सो यस दोस्तों, यही शॉपिंग करके आए हैं हम, आप बताना कि आपको सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ कौन सी। अब मुझे क्लीनिंग करनी है और वीडियो को एडिट करना है, काफ़ी सारा मेरे पास काम है, पर आपको मैं यहीं से बाय बाय करती हूँ। आई होप आपको ये व्लॉग आज का अच्छा लगा होगा, अगर लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो के नीचे कमेंट करना, मुझे मेरे सोशल मीडिया पे फॉलो करना, सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि फिर आप मेरे फ्यूचर में आने वाली वीडियो को मिस नहीं करेंगे। बेल को भी क्लिक कर लेना, मैं मिलती हूँ जल्दी ही नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, और बिल्कुल मत भूलें दोस्तों, यू एज अ ब्यूटीफुल द वे यू आर, स्टे हैप्पी कॉन्फिडेंट एंड स्ट्रांग, वी गाइस कैन डू एनी फ्रिकिंग थिंग, ऑल यू हैव टू डू इज थिंक अबाउट इट एंड टेक एक्शन, दैट्स इट, इजी पीजी लेमन स्क्वीजी, बाय।